بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شریعت اسلامیہ اور شریعت مطہرہ میں بہت مسائل ہے اعتقادی اور ایمانیات کے بھی مسائل ہے نظریات کے مسائل ہے اور فرعی مسائل ہے اور عمل سے جن کا تعلق ہے نماز ہے روزہ ہے زکوٰۃ ہے حج ہے اس کے علاوہ کچھ اور بھی چھوٹے مسائل ان مسائل کے درجات اور ان کے مراتب وہ علماء اور محققین اور ائمہ مجتہدین نے مقرر کیا ہے کہ توحید کا کیا مقام ہے اللہ کی ربوبیت کا نظریہ رکھنا اور یہ عقیدہ رکھنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت آپ کا نبی ہونا آپ کا رسول ہونا اور آپ کا خاتم النبیین ہونا یہ مسائل ان کے درجات کون سے مسائل ہیں جن کا تعلق انسان کے نظریے سے اور ایمان سے ہے اگر کوئی مسئلہ ان میں سے نظر انداز کیا جائے کسی مسئلے کا انکار کیا جائے یا کسی مسئلے کا مذاق اڑایا جائے تو آدمی کفر کے اندر چلا جاتا ہے اور کفر میں داخل ہو جاتا ہے اور کون سے مسائل ہیں جن کے نہ کرنا اور چھوڑنے کی صورت میں آدمی فاسق و فاجر بنتا ہے لنگڑا لوڑا اس کا ایمان پھر بھی باقی رہتا ہے اس کو مسلم اور مومن کہا جائے گا لیکن کچھ مسائل اس قسم کے ہیں کہ معمولی سی بے توجہی اور غفلت کی وجہ سے جیسے زبان پہ آ گیا تو بس اسی سے آدمی کافر بن جاتا ہے اور مرتد ہو جاتا ہے اسی زبان سے ہمارے سارے فیصلے ہوتے ہیں نکاح اگر کسی نے کر لیا جیسے قاضی صاحب نے بتایا کہ فلاں کی بیٹی اتنے حق مہر میں ان گواہوں کے سامنے اس مجلس میں آپ کو قبول ہے آپ کے عقد نکاح میں دے دیا شوہر کہتا ہے قبول ہے اب دو منٹ پہلے یہ خاتون اس پر حرام تھی اور اس کی طرف دیکھنا بھی ناجائز اور حرام تھا اب جیسے ہی جب وہ قبول ہو گیا مہر طے ہو گیا گواہوں کی موجودگی میں نکاح پڑھایا گیا تو اب یہ بیوی اس کے لیے حلال ہو گئی اور مذاق مذاق میں اگر وہ کہتا بھی ہے کہ بیوی سے کہا کہ چل تیری چھٹی تو میری طرف سے آزاد ہے تجھے طلاق ہے مذاق مذاق میں کہہ رہا تو اس کی چھٹی ہوگی اب وہ اسی زبان سے اس پر حرام ہو گئی اسی زبان سے لا الہ الا محمد رسول اللہ جب پڑھ رہا ہے تو مفتی اور قاضی اس پر حکم لگائے گا فتویٰ لگائے گا کہ یہ دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا یہ مسلمان ہے اور تجری علی احکام المسلمین مسلمانوں کے احکام اس پر لاگو ہوں گے اسی زبان سے مذاق مذاق کر کے کلمہ کفر اس نے پڑھ لیا وہ کافر ہو جائے گا آپ کی اطلاع کے لیے عرض کر لوں ہمارے یہاں مشہور یہ کہ نقل کفر کفر نباشد مذاق مذاق میں کسی نے کفر کی نقل کر دی یا بغیر نیت کے اپنے آپ کو کافر لکھوایا بغیر نیت کے کہا کہ میں فلاں مذہب کا ہوں مذاق مذاق میں تو کہتے کہ کفر کی نقل کر رہا مذاق کر رہا یہ کافر نہیں ہوگا یہ پتہ نہیں آپ نے کس مولوی سے سنا ہے کہ نقل کفر کفر نباشد
कुफर का कलमा अगर आदमी मजाक मजाक में भी पढ़ लेता है तो वो काफिर हो जाएगा। हमारे हजरत अकदस मौलाना मंजूर अहमद चिनोटी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े आलिम थे और कादियानियों के मुनाजिर भी थे, अल्लाह ने बड़ा काम लिया दीन का, हमारे अकाबरीन में हैं। हजरत अकदस ने उलमा को पढ़ाया और उलमा को कादियानियों के ख़िलाफ़ और इस फितने के ख़िलाफ़ उसने तैयार किया। आखिर में दो मौलवियों का मुकाबला कराया और उसमें सैकड़ों लोग आ गए। उनका मुकाबला कराया तो एक मौलवी वो कादियानियों की तरफ से उठा, वो कादियानी बन करके दलील पेश करता था और दूसरा कहता है, दूसरा तो मुसलमानों की तरफ से। अब वो जो कादियानियों की तरफ से उठता है वो कहता है कि हमारे नबी ने कादियानी ने ये कहा है, हमारे नबी ने ये किया है, ये किया है। हजरत ने मुझे जज बनाया कि आप जज होंगे और फैसले करेंगे। मैंने कहा अल्लाह के बंदे हजरत आप तो इनको काफिर बना रहे हैं, ये जो कह रहा है कि मैं हमारे नबी ने ये कहा, मैंने कहा ये तो काफिर हो गया। तो हजरत ने फरमाया कि नहीं ये तो नकल कर रहा है। मैंने कहा नकल का नहीं, काफिर हो गया। फिर किताबों के जब हवाले मैंने हजरत को दिए तो हजरत अकदस ने फरमाया कि भाई ये, मैंने कहा हजरत इस तरह इसको नहीं कहना चाहिए, इसको ये कहना चाहिए जो कादियानियों की तरफ से उठ रहा है वो सिर्फ ये कह दें, अगर कादियानी ये कह दे तो इसका जवाब क्या होगा, कादियानी ये दलील पेश करे इसका जवाब क्या होगा, मिर्ज़ा कादियानी ये कह दे तो इसका जवाब, बाकी वो फोटो स्टेट बन कर के कहता है हमारा नबी ये कहता है, ग़ुलाम कादियानी अलैहिस्सलाम ये कहता है मजाक मजाक में। मैंने कहा हजरत इसकी इजाज़त नहीं है, ये काफिर बनेगा, उसकी नीयत हो या न हो पक्का काफिर बनेगा। मेरे साथ और भी उलमा थे, हजरत ने फरमाया कि ये तो हमारी पुरानी गलती, एक ज़माने से इस तरह मैं लड़कों को मुकाबला कराता हूँ। बाज़े चीज़ें इस किस्म की होती है कि उनमें बहस करने की भी इजाज़त नहीं है, ये हमारी नावाकिफियत है, उनमें बहस मुनाजरा करने की भी इजाज़त नहीं है, उलमा इजाज़त नहीं देते। एक उल्लू का पट्टा उठ करके कहता है कि मैं खुदा हूँ, मैं अल्लाह हूँ, इसके साथ तो बहस करेंगे कि वो दुनिया का जो बुजदिल किस्म का इंसान होगा वो बहस करेगा। इसका आसान तरीका यह है कि इस किस्म के मसाइल में जो तय हो चुके हैं, पूरी दुनिया तस्लीम कर चुके हैं कि एक अल्लाह है, और जिसका पेट टट्टी से भरा हुआ वो उठ करके कहता है कि मैं अल्लाह हूँ, इसका बेहतरीन इलाज यह कि उसी वक्त उसकी गर्दन उड़ा दो, और इसका कोई इलाज नहीं है। हमारी ये बातें जब बाहर जाती है तो बहुत से साथियों को बुरी लगती है, मुसलमानों को भी ये बातें बुरी लगती है कि ये किस तरह ऐसी बातें कर रहा है। अल्लाह के बंदो, एक आदमी है और सबको पता है कि ये फिलान सरदार साहब का बेटा है, फिलान मीर साहब का बेटा है, लाखों इंसानों को पता है कि ये फलान सरदार का बेटा है, फिलान वडेरे का बेटा है, फलाने खान साहब का बेटा है, और फिलान मीर मोतबर का बेटा है, फिलाने मौलवी साहब का बेटा है, शेखुल हदीस बड़ा पीर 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 का बेटा है, पूरी दुनिया को मालूम है, तवातुर के साथ मालूम है कि इस सरदार का जिस खातून के साथ निकाह हुआ उसी से ये पैदा है, इस खान साहब का जिस खातून के साथ निकाह हुआ है ये उसी से पैदा है, ये फलाने चौधरी का बेटा है, गवाह मौजूद है, निकाह नामा मौजूद है, पूरी दुनिया कह रही है कि चौधरी का बेटा है। अब कोई बुढ़ा आ जाए, तकड़ा किस्म का बुढ़ा, 70-80 साल का,
और ये जो नौजवान है, चौधरी का बेटा, सरदार साहब का बेटा, मीर साहब का बेटा, वजीर साहब का बेटा और किसी बड़े किसी भौखू का बेटा, अगर कोई बूढ़ा आकर के ये कह दे मेरे पास दलाइल मौजूद है, तुझे जो कहते कि तू सरदार का बेटा है, तू नहीं, तेरे माँ के साथ मैंने दोस्ती की है, तू मेरा बेटा, दलाइल तो मेरे सुनो, फलां जगह पर तेरी माँ को मैंने फंसाया था। आप मुझे अल्लाह के लिए बता दो कि कोई गैरतमंद बर्दाश्त करेगा कि कोई आकर के मुझे ये कह दे कि तू नेक मोहम्मद का बेटा नहीं है, जबकि मेरी पूरी कौम, और इंसान तो इतना कर सकता है कि मेरे वालिद के निकाह के गवाह, वो मजलिस, वो सारे, अब एक आदमी आकर के मुझसे 80-90 साल का कह दे कि तेरी निस्बत जो नेक मोहम्मद की तरफ हो रही है वो गलत है, तू उसका बेटा नहीं है, तू हरामी है। इस दुनिया के अंदर, इस कायनात के अंदर कौन सा सदर इसको बर्दाश्त करेगा, कौन सा वजीर इसको बर्दाश्त करेगा, कौन सा चौधरी इसको बर्दाश्त करेगा, और कौन खान है, कौन सदर है, सरदार है, कौन मीर है, कौन मोतबर है, कौन सा वडेरा है कि उसके नौजवान बेटे के सामने एक तकड़ा सा आदमी आ जाए 70-80 साल का, चवेता तो के चवंदा तो फिलहाल वडेरे जो तू पुट रहा है, तू उन जो पुट रहा है कौन है, तो तुझी माँ सा मुझी दोस्ती हुई, इन्हें जे करे तू मुझे पुट रहा है, ये कह दे तू उसका बेटा नहीं है। इस मजलिस के अंदर नहीं, पूरी दुनिया के अंदर अगर इसको ले लोगे, इसका जवाब यही मिलेगा कि जब मालूम है फलान सदर का बेटा है, फलान वजीर का बेटा है, पूरी दुनिया कह रही है, अब ये जो आ गया है और ये कह रहा है कि नहीं मेरे पास दलाइल है, ये सदर का बेटा नहीं, इसकी माँ से मेरी दोस्ती थी, ये चौधरी का बेटा नहीं, इसकी माँ से मेरी दोस्ती थी, मैंने उसको ट्यूशन पढ़ाया है, उससे ये पैदा हो गया है, मैंने मेहनत की, ये मेरे मेहनत का नतीजा। खुदा की कसम इस कायनात के अंदर दुनिया का बेगैरत से बेगैरत इंसान होगा, वरना हर एक कहेंगे इसकी गर्दन उड़ा दो। बात सिर्फ इतनी सी है कि ईमान कमजोर है, मोहम्मद की हैसियत मेरे और आपके पास कुछ नहीं है, अल्लाह की हैसियत कोई भी नहीं है, वमा कदरुल्लाह हक का कदर ही, इन्होंने अल्लाह को पहचाना नहीं, इन्होंने अल्लाह को पहचाना नहीं, इन्होंने मेरे नबी को पहचाना नहीं। कोई भी आ जाए और वो मोहम्मद रसूलुल्लाह को बेसहारा समझ करके वो नबुवत का दावा करे, इन्नल्लज़ीना युज़ूना अल्लाह व रसूलहू लअनहुमुल्लाह फिद्दुनिया वल आखिरा, इन्नल्लज़ीना युज़ूना अल्लाह व रसूलहू लअनहुमुल्लाह फिद्दुनिया वल आखिरा व अअद्दा लहुम अज़ाबं मुहीना। अल्लाह रसूल को जो लोग तकलीफ़ देते हैं उन पर खुदा की करोड़ों लानतें लानतें लानतें, और इसका ऐलान भी कर लो जो मौलवी ये लानत नहीं भेजेगा उस पर भी खुदा की लानत होगी। है अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, इन्नल्लज़ीना युज़ूना अल्लाह व रसूलहू लअनहुमुल्लाह फिद्दुनिया वल आखिरा। सुलह हुदैबिया के मौके पर बुखारी शरीफ में हदीस मौजूद है, सुलह हुदैबिया के मौके पर सहाबा बैठे हुई है, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, सहाबा की बड़ी तादाद है, जमात बैठी हुई है, एक काफिर सरदार आ गया, बड़ा समझदार किस्म का था। हजरत ने फरमाया सुहेल आया, सुहेल का माना सहल, आसान, फरमाया अब अल्लाह आसानी कर देगा इंशाल्लाह, तय करेंगे कोई मसला, किसी बात पर इत्तिफाक करेंगे। यह आदमी कुछ समझदार किस्म का लग रहा है। जब वो आ गया उसने कहा, उस सरदार ने जो कुछ समझदार था, मुशरिकीन में से कहने लगे कि ए मोहम्मद, आपको तरस नहीं आता, आप अपने कुरैश से और बनू हाशिम के लोगों से आप लड़ रहे हैं, अपने कौम के लोगों से आप लड़ रहे हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ मोहम्मद, मैं आपको खैरख्वाही की नसीहत करता हूँ, खैरख्वाही की नसीहत कर लेता हूँ, ये जो चंद शागिर्द हैं आपके दाएं बाएं, जिनमें अबू बकर भी है, उमर, उस्मान, अली भी है, और सहाबा की एक बड़ी तादाद है, अल्लाह का वास्ता आपको देता हूँ, मेरे नबी की दाढ़ी मुबारक पर उसने हाथ रखा,
अल्लाह का वास्ता देकर के कहने लगे, मोहम्मद तेरी दाढ़ी में दाढ़ी टेढ़ी पकड़ रहा हूँ कि तू अपनी इस तहरीक से बाज आ जा, इस नज़रिए से बाज आ जा, अपनी कौम के साथ मुशरिकी ने मक्का कुरैश के साथ लड़ाई छोड़ दे और दीगर अहले मक्का के साथ लड़ाई छोड़ दे, मैं तेरी दाढ़ी पकड़ रहा हूँ। हजरत मुग़ीरा ने कहा, हटा दे अपनी दाढ़ी, हाथ हटा दे। उसने पूछा कि यह है कौन, मोहम्मद रसूलुल्लाह से पूछा कि यह कौन है इतना जज्बाती, हालांकि मेरे नबी की तोहीन तो नहीं कर रहा था, वो तो बड़ा समझदार था, सरदार था, सिर्फ वास्ता दे रहा था। जैसे कि हम किसी की मन्नत करते हैं, उसकी दाढ़ी पकड़ते हैं, दाढ़ी पकड़ करके हजरत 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 अल्लाह के लिए हजरत अपनी कौम से लड़ाई छोड़ दे। हजरत मुग़ीरा ने फरमाया, हाथ हटा दे, तू सरदार मुर्दार बन करके आया है, सरदार होगा किसी के लिए सरदार, हाथ हटा दे। तलवार हाथ में लिया हुआ कि ठीक कर दूंगा तुझे, तेरा दिमाग दुरुस्त कर दूंगा, हटा दे हाथ। अगले वाली बात जरा सुन लेना, अगले वाली बात कहने लगे, ए मोहम्मद खैर ख्वाही की बात आपको बता रहा हूं, हालात को देखो, दाएं तरफ देखो, बाएं तरफ देखो, आगे देखो, पीछे देखो, जमाने के मौजूदा हालात क्या है। आप इतनी बड़ी जंग अपने ऊपर मुसल्लत कर रहे हैं। ऐ मोहम्मद जब जंग शुरू हो जाएगी ना, तो ये जो नज़र आ रहे हैं अबू बकर उमर उस्मान, इनमें से कोई भी तेरे साथ नहीं होगा, भाग जाएंगे। जैसे कि हमारे यहाँ होता है ना, जब कोई बच्चे कोई पटाखे भी अगर कहीं बाहर कोई पटाखा भी छोड़ देते हैं, तो ये हमारे बड़े बड़े जो मुहाफिजीन होते हैं मेज़ों के नीचे, वहाँ दफ्तर में टेबलों के नीचे, कि हालात ख़राब है, गोली, अरे बाबा हालात नहीं है, वो पटाखे हैं, शादी हो रही है महल्ले में, वो बच्चे पटाखे बजा रहे हैं, कि इसके पटाखे छूट जाते, अपने पटाखे इनके इधर से निकल जाते। तो बाज़ लोग तो होते हैं इस किस्म के बुज़दिल, जो तनख्वाह ले लेकर के फिर भी ये हाल है। जंगें लड़ी जाती है वो नज़रिए की बुनियाद पर, जंगें लड़ी जाती है ईमान के बुनियाद पर, हरारत ईमानी की बुनियाद पर बहादुरी होती है। इस तरीका पर यह है कि ये हराम के पैसे खाने से कोई बहादुर नहीं होता। उसने कहा कि ऐ मोहम्मद इन लोगों पर तू नाजान न हो, ये अबू बकर उमर उस्मान ये तेरे साथ देंगे, नहीं जब लड़ाई शुरू होगी इनमें से कोई भी नजर नहीं आएगा, ये सारे के सारे भाग जाएंगे। जरा जुमला सुन लो, जरा जुमला सुन लो। एक कमजोर सा उठा उसने कहा, इमसस बजर लाते, तू लात की शर्मगाह को जाकर के चाटो, जो पांव के दरमियान में जो शर्मगाह होती है। अब ज्यादा भी आप, ये बुखारी के अल्फाज हैं। अब आप कहेंगे कि पता नहीं मौली साहब कैसी गालियां, बुखारी के अल्फाज, मैं सही तर्जमा भी नहीं कर रहा हूं, अपनी जबान में तर्जमा मैंने नहीं किया। एक कमजोर सा आदमी उठा, बूढ़ा आदमी उठा, उसने कहा इमसस बजर लाते, तुम्हारा माबूद जो लात है ना, उस लात के लातों के दरमियान में जो शर्मगाह है, जाओ तुम उसको चाटो। तू क्या बात करता है, तेरे जैसे हम बेगैरत और बुजदिल है, खुदा की कसम मोहम्मद के इशारों पर हम मरने वाले लोग हैं, सवाल ही नहीं है कि कोई भागे। मैं आपको बताता हूँ वो कौन था, वो अबू बकर सिद्दीक था। ये बुखारी सुना रहा हूँ, अखबार जंग आपको नहीं सुना रहा। आप कहेंगे जीव टेलीविजन की खबरें सुना रहे हैं मौली साहब, जीव टेलीविजन नहीं है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर, बल्कि हुआ इमाम साहब के ज़माने में एक आदमी ने नबूवत का दावा किया, उसने कहा कि मैं नबी हूँ, लेकिन मुझे मोहलत दे दो और कोई मजलिस मुनाकिद करो, मुझे मोहलत दे दो और समझदार लोग, उलमा को बुलाया जाए, समझदार लोगों को बुलाया जाए, मुझे मोहलत दी जाए, कोई मजलिस मुनाकिद की जाए, मुझसे दलील का मुतालबा करो, मैं दलील पेश करूंगा कि मैं नबी हूं। अल्लाह अल्लाह, ओ मुसलमानों जरा सुन लो, कौन अबू हनीफा के जमाने में शख्स आया कि मैं नबी हूं, लोगों से कहा कि मुझे मोहलत दी जाए,
مجھے موقع دیا جائے، وقت دیا جائے، میں دلائل اکٹھا کروں گا اور علماء کو، سمجھدار لوگوں کو بلایا جائے، ان کے سامنے میں اپنی دلیل پیش کروں گا، اپنی دلیل پیش کروں گا کہ یہ میری دلیل ہے جس کی روشنی میں میں نبی بنا ہوا ہوں۔ مسئلہ کہہ رہا، امام ابو حنیفہ سے کسی نے پوچھا، امام صاحب نے فرمایا کہ جو اس سے دلائل سنیں گے، اس کی مجلس میں جائیں گے، وہ پکے کافر ہے، چاہے داڑھی اس کی ناف تک آ جائے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آپ کو اگر اردو میں سمجھ میں نہیں آ رہا تو میں سندھی میں سمجھا دوں یا بلوچی میں، بروہی میں۔ فرمایا کہ ایک آدمی کہہ رہا کہ میرے پاس دلائل ہے، میرے دلائل سنو، سمجھدار لوگوں کو بلاؤ، میں دلیل پیش کر سکتا ہوں کہ میں نبی ہوں۔ ابو حنیفہ نے فرمایا کہ جو اس سے دلیل کا مطالبہ کرے گا، اس کی مجلس میں جائے گا، اس کو مہلت دے گا، اس کی بات کی طرف توجہ کرے گا، وہ پکا کافر ہے، پکا کافر ہے۔ کینیڈا سے مجھے فون آتے رہے، ایک بندہ، اس آیت کا مقصد کیا ہے؟ میں نے بتا دیا، اس آیت کا مقصد کیا ہے؟ میں نے بتا دیا۔ اللہ کی فضل سے میں ترجمہ پڑھاتا ہوں اور قرآن کا استحضار ہے، تو مسلسل باہر ملکوں سے فون آتے رہے، میں ان کو بتاتا رہا، بتاتا رہا، بتاتا رہا۔ تو یہاں پر قادیانی اپنا گند لگانا چاہ رہا ہے، تو وہاں پر کہنے لگے اس آیت کا ماقبل کے ساتھ جوڑ نہیں ہے۔ میں نے کہا تیرے ہاتھ میں قرآن ہے؟ کہنے لگے نہیں۔ میں نے کہا ماقبل کی آیت کون سی ہے، پڑھ تو لو۔ وہ اس کو یاد ہی نہیں ہے۔ میں نے کہا اس کی بعد والی آیت کون سی ہے، وہ پڑھ لو۔ وہ بھی نہیں۔ کہنے لگے یہ آیت فصاحت و بلاغت کے خلاف ہے، یہ آیت فصاحت و بلاغت کے خلاف ہے۔ میں نے کہا ارشاد فرمائیں گے کہ فصاحت کیا چیز ہے، بلاغت ہے کیا چیز، یہ ارشاد فرمائیں گے، اس کے بعد پھر دیکھیں گے کہ فصاحت ہے کیا، بلاغت کیا ہے۔ تو آپ بھی جتنے بیٹھے ہوئے ماشاءاللہ، یہ جو ہمارے ہوتے ہیں نا، بس فصاحت و بلاغت، فصاحت و بلاغت، تو پتہ تو کرو کہ فصاحت ہے کیا۔ کلمات کا تنافر حروف، غرابت، مخالفت القیاس اللغوی۔ اب تنافر ہر حرف کیا ہے، تنافر حروف کیا ہے، غرابت کیا ہے، مخالفت قیاس لغوی بھی نہ ہو تو وہ کلمہ فصیح ہوگا، اور بلاغت مطابقت الکلام لمقتضی الحال، یہ کیا پہن، ہم لوگ مدرسوں میں پاپڑے بیچتے ہیں، چھولے بیچتے ہیں، کہ ایک انگریزی دانا کر کے وہ فصاحت و بلاغت کا حقیقت، فصاحت و بلاغت کی حقیقت بھی نہیں جانتا کہ فصاحت کیا ہے۔ میں کہا پہلے والی آیتیں پڑھ، وہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے، بعد والی آیتیں پڑھ، پھر دیکھیں گے آپس میں جوڑ۔ تو کچھ میں نے کہا اب دیکھ لینا، میں پڑھ لیتا ہوں، پہلی والی آیتیں پڑھتا ہوں، بعد بھی پڑھتا ہوں، اور ایک ایک لفظ کو جوڑتا ہوں، پھر تو کچھ کہنے۔ درمیان میں کہتا رہا، آخر میں وہ کہنے لگے نہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی۔ میں نے کہا سمجھا تو دوں گا آپ کو، لیکن ایک مسئلہ آپ کو بتا رہا ہوں، سمجھا تو دوں گا، صرف یہ کہہ دے کہ مرزا غلام احمد قادیانی پہ لعنت، یہ صرف کہہ دے۔ اب پتہ چل گیا کہ اتنے دن سے وہ میرے ساتھ ٹیلی فون پہ، کینیڈا سے ایک آدمی ٹیلی فون کرے، آدھا آدھا پونا پونا گھنٹہ بات کرے، یہ میرے چوکیدار کھڑے رہتے کہ استاد جی لڑ رہا ہے، پتہ نہیں کیا کر رہا ہے، یہ بھی سنتے رہے، استاد جی کیا ہو گیا۔ وہ کینیڈا سے فون بھی کر رہا ہے، آدھا آدھا پونا پونا گھنٹہ وہ گفتگو کر رہا ہے، کئی دن سے وہ، اور بھی بہت سے ان کے کتوں بتوں ہیں، اس لیے کہ ان کے بغیرت مولوی تو چھپے رہتے ہیں۔ اور آپ کو بھی بتا رہا ہوں، اس کی اجازت ہمیں نہیں ہے شرعی لحاظ سے، قادیانی واجب گردن زدنی ہے، مرتد ہے، اس سے کوئی بحث نہیں ہوگی۔ کوئی آ جائے اور کسی بڑے آدمی کو کہہ دے میں تیرا ابا ہوں، 90 سال میری عمر ہے، جس ابا کی طرف سردار صاحب، میر صاحب، معتبر صاحب، چودھری صاحب اور میجر صاحب، فلانا صاحب، جس باپ کی طرف آپ کی نسبت کی جا رہی ہے، وہ تیرا باپ نہیں ہے، تیرا باپ میں ہوں، اور کہہ دے اس کو کہ میں دلائل بھی بیان کرتا ہوں، خدا کی قسم اس کی گردن اڑائیں گے۔ یہ ایک مظلوم محمد ہے، اس کے بارے میں کوئی بھی آ جائے، انگریز نہیں، اربوں کھربوں ڈالر اس پر، یہ کہ اس کی پشت پناہی پیچھے سے ہوتی۔ ایک ہی محمد ہمیں نظر آ گیا ہے۔ اور یہ بے دین قسم کے لوگ کہتے ہیں کہ مولانا ان کی بات سن لو، مولانا ان سے بات کر لو، بات کر چکے ہیں اکابر، بات کر چکے ہیں علماء،
अल्लाह मनवर शाह कश्मीरी बात कर चुका है, कादियानियों को लोहे के चने चबवा दिए उसने, और भावलपुर का जो मुकदमा चला आपके पाकिस्तान के जज भी वो भी इस तरीके पर देखते रहे कि हमें समझ में नहीं आ रहा कि अनवर शाह कोई इंसान है या कोई मलाइक है। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह जब कादियानी मौलवी से, कादियानी को मौलवी कहना भी तौहीन है, कादियानी गधे से, दाढ़ी तो उसने रखी थी पगड़ी, उस कादियानी गधे से जब हजरत अकदस की गुफ्तगू हुई, कादियानी बकता रहा, आज भी अपने वकीलों से जजों से मालूम करो, भावलपुर की सरजमीन गवाह है इस बात की कि जज कहते हैं कि हमने कलम उठा करके फेंक दिया। जब कादियानी गधे के बारी आई तो वो इधर उधर के मारता रहा, लेकिन शाह साहब की जब बारी आ गई तो पहली बात हमें समझ में नहीं आ गया, कुरान के तो लोग हाफिज होते हैं लेकिन किताबों के हाफिज नहीं देखे, फलाने किताब की ये इबारत फलां हाफिजों की तरह पढ़ता था, जज ने कलम उठा करके फेंक दिया, और जज इस तरह देखते रहे, और जज कहते कि हमें समझ में नहीं आया कि ये इंसान है या कोई फरिश्ता है। फैसला हो गया, लेकिन आपके तवस्सुत से कह रहा हूं, फैसला हो गए, उन्हीं फैसलों की रोशनी में इनको मुर्तद करार दिया गया, पूरी दुनिया ने इनको मुर्तद करार दिया, इन फैसलों के बावजूद पूरी दुनिया फैसला कर चुके, पेशाब पेशाब है, खिंजीर खिंजीर है, दुनिया पूरी कह रही है कि खिंजीर खिंजीर है, नजस है, कुत्ता नजस है, लेकिन फिर भी कुत्ता आकर के कहते मेरी बात तो सुन लो, मैं कुछ दलाइल पेश करता हूँ कि मैं कुत्ता नहीं हूँ। खिंजीर कहता कि पूरी दुनिया ने गलती में मुझे खिंजीर कहा है, मेरी बात सुन लो। गधा कहता है कि मेरी बात सुन लो, मैं नहीं, खिंजीर खिंजीर है, कुत्ता है। नबी के बाद कोई नबूवत का दावा करता है वो खिंजीर से भी बदतर है, उसकी बात सुनने वाला खुद उसके इस सीने के अंदर ईमान नहीं होगा, कसे बाशद कोई भी हो। अब उसको मैं कह रहा हूं कि भाई तू कह दे कि कादियानी पे लानत, और हमारे बाद साथी कहते हैं पहले तो अपने साथियों से कोई मौलवी पकड़ करके मेरे साथ लाओ, कि मुर्तद को लानत करने की, जो मर चुका है इर्तिदाद पर, एक काफिर जिंदा हो उसको लानत करने की इजाजत नहीं है, एक काफिर जिंदा है हो सकता है कि कल वो ईमान कबूल कर ले, हो सकता है कि परसों वो ईमान कबूल कर ले, जो काफिर जिंदा है शरअन उसको लानत करने की इजाजत नहीं, लेकिन अबू जहल कुफर पर मरा, उतबा कुफर पर मरा, शेबा कुफर पर मरा, इन्नल्लज़ीन कफरू वमातू वहुम कुफारुन, जिन्होंने कुफर किया कुफर पर मुर्तद मरे, कुफर पर मौत आ गई, उलाएका अलैहिम लानतुल्लाह वल मलाइकति वन नास अजमईन, उनको लानत करेंगे, वो वाजिब लानत है, दोनों बातों में खलत मत न करें, दोनों बातें अलग अलग है। काफिर जिंदा हो, आज जुमा है, हो सकता है कि हफ्ते को ईमान कबूल करे, हो सकता है कि इतवार को कबूल करे, हो सकता है कि तबलीगियों के हाथ पे लगाए उनको कलमा पढ़ाए, जो काफिर जिंदा है उसको मुतायन तौर पर लानत करने की इजाजत नहीं, लेकिन अबू जहल उतबा शेबा उमैया फिरौन हामान कारून नमरूद जो कुफर पर मर चुके हैं उनको जो लानत नहीं भेजता, उसकी दाढ़ी यहां तक आ जाए वो मौलवी भी हो उस पर भी करोड़ों लानतें हों, यही है मसला। आपको तो बहुत बुरा लगेगा। मसला इस तरह है, जो कुफर पर मरे हैं उनको कोई मौलवी अगर लानत नहीं भेजता वो मसलहतों का शिकार है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद भी कोई नबी आ रहा है और लोग कहते हैं इससे दलील का मुतालबा करें, फरमाया कि गर्दन उड़ा दो, जो इससे दलील का मुतालबा करेगा वो काफिर है, खुद काफिर है। क्यों ये नहीं करता कि कोई आ जाए बुढ़ा आ जाए कि मैं तेरा बाप हूं मेरे दलाइल तो सुन लो, उससे दलील उसकी कोई नहीं सुनेगा, उसकी गर्दन उड़ा देंगे। जब उसकी गर्दन उड़ाते तो कादियानी आपके मुल्क में इस तरीके पर, आपकी इत्तला के लिए मैं अर्ज करूं, आपकी इत्तला के लिए, हम लोग अपने उलमा को भी बुरा कहते थे, हमारे बहुत से उलमा कह रहे थे कि ये जो हुकूमत आ गई ये यहूदियों के एजेंट हैं, ये हुकूमत आ गई कादियानियों को लाना चाह रही है। हमने उन उलमा से टक्कर ली, मैंने खुद आज मैं भी रो रहा हूं, हम अपने उलमा को गालियां देते रहे, हमने अपने उलमा को बुरा भला कहा कि तुम एक मुसलमानों के घर पे पैदा हो गए उसको तुम लोग इस तरह कह रहे हो, हमने उन उलमा की तरदीद की, और इनके लिए मैंने खुद लोगों को कहा वोट दे दो,